आमचे लोकप्रिय उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसजी सॉरी आपले महामहिम राज्यपाल राधाकृष्णनजी अजितदादा पवार केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चव्हाणजी आपले प्रताप जाधव रक्षाताई खडसे सर्व सन्मान्य मान्यवर आणि समोर उपस्थित विराट या माझ्या माता भगिनींचा महासागर इथं उमटलेला आहे मी आपल्या सगळ्यांना मनापासून धन्यवाद देतो मनापासून आपल्याला शुभेच्छा देतो लगातार म्हणजे आता मला वाटतं आतापर्यंतचे सगळे रेकॉर्ड आपल्या या लखपती दिदी संमेलनाच्या माध्यमातून आपणच तोडलेले आहे सगळे विक्रम मोडीत काढले सभीक महिलात महिला, महिला नजर पोचत नहीं इकड़े समोर इकड़े माजा माता भगिनी उपस्थित है स्वागत करतो धन्यवाद देतो लगातार तीसरी बार हमारे देश की बागडोर संभालने वाले आज तक के सबसे यशस्वी और लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जलगाव की इस पवित्र भूमि पर महाराष्ट्र की जनता की ओर से मैं हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं आज इथं लखपती दिदींच देखील मनापासून स्वागत करतो तुमच्यासाठी आज खास आनंद सोहळा आहे जळगाव ही सोन्याची भूमी आहे जळगावचं सोनं हे अस्सल बावन कशी असतं इथं जमलेल्या माझ्या लाडक्या बहिणी देखील सोनिया पेक्षा ही सरस है हमारा अभिमान है आज स्वर्ण भूमि पर मोदी जी का प्रेरणादायक संबोधन सुनने का सुवर्ण अवसर भी हमें मिला है। मुझे अत्यंत खुशी है कि मोदी जी आज ऐसे मौके पर आए हैं, जब यहाँ पर 11 लाख हमारी दीदी लखपति तो बन जाएगी और मुख्यमंत्री माजी लड़की बहन योजना के तहत एक करोड़ से भी अधिक बहनों के खाते में पहले दो किस्त जमा करने का काम भी आपके मार्गदर्शन में अपनी सरकार ने किया है बाकी बहनों के अकाउंट में जल्दी रकम जमा कर दी जाएगी या योजने मु बहनी चेहर आनंद फूल राजनी सरकार भर आशीर्वाद देता है तीन मोफत सिलेंडर देना रहा। अन्नपूर्णा योजना देखी सुरू के, के लिए मुलना उच्च शिक्षण मोफत करना चाहिए निर्णय अपने सरकार ने घेक लड़की लखपति योजना अनेक कुटुंबान आधार दिला महिला सर्वांगीण विकाला अपल सरकार सर्वोच्च प्राधान्य देता है इस देश की महिलाएं सशक्त सक्षम और आत्मनिर्भर बने यह सपना न सिर्फ मोदी जी ने देखा है बल्कि उसे मोदी जी ने साकार भी कर दिया है पिछले दस साल में भारत के ग्रामीण इलाकों की दस करोड़ से ज्यादा महिलाएं खुद के पैरों पर खड़ी हुई है यानी आत्मनिर्भर हुई है और महिलाओं को आत्मसम्मान भी मिल चुका है उज्ज्वला योजना जनधन योजना महिलाओं के जीवन में अभूतपूर्व परिवर्तन लाया है नई लोकसभा में आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पहले पहला बिल नारी वंदना का पारित किया है महिलाओं के लिए राजनीति में आरक्षण को लेकर पहले केवल चर्चा होती थी मोदी जी ने वह करके दिखाया है उनका नाम मोदी जी है आणि मनोज आपल्या सगळ्यांच्या वतीने निमित्ताचं मनापासून धन्यवाद देतो तो स्वयं सहायता बचत गटा से जुड़ी 1 करोड़ लखपति दीदी आज अपने बलबूते पर अपने परिवार का पालन पोषण कर रही है आज महाराष्ट्र ने मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना शुरू कर सही अर्थ से प्रधानमंत्री जी का सपना साकार करने की शुरुआत की है आज इतना संपूर्ण देश से पांच कोटी रुपये रिवॉल्विंग फंड ची वाटप मोदी जी हस्ते होते हजार कोटी च आर्थिक सहाय जा रही है मला हे सांगायला आनंद वाटतो की देशातल्या तीन कोटी लखपती दिदीमध्ये महाराष्ट्रातल्या देखील लाखांपेक्षा जास्त दिदी लखपती झालेल्या समाधान या, या महाराष्ट्राला लखपती दिदी सारखी क्रांतिकारी योजना प्रगत देशातल्या महिलांच्या सर्वांगीण विकासात पथदर्शी ठरेल यात शंका नाही आणि म्हणून उमेद अभियानाच्या चौसष्ट लाख कुटुंब आणि साडेसहा लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप काम करत आहेत आणि म्हणून आज पंचवीस हजार पाचशे तीस कोटींची बँक कर्ज आणि अभियानामार्फत एक हजार आठशे अठरा कोटी एवढा समजाय निधी देण्यात आला आहे अनेक भगिनी पुढाकार घेऊन छोटे मोठे उद्योग आहेत अमेझॉन फ्लिपकार्ट अशा ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्मवर त्यांना बाजारपेठ उपलब्ध करून देण्यात येते हम सभी के प्रेरणा स्रोत आदरणीय नरेंद्र मोदी जी कल ही पोलैंड और यूक्रेन की यात्रा से लौटे हैं इस सफल यात्रा को अंतर्राष्ट्रीय मीडिया ने भी काफी सराहा है इतनी लंबी यात्रा के बाद भी प्रधानमंत्री जी के चेहरे पर कोई थकान नहीं है उनकी यही असीम ऊर्जा हम सब लोगों को प्रेरणा देती है उनसे प्रेरित होकर राज्य के विकास के लिए दिन रात मेहनत कर रहे मोदी जी हमेशा कहते हैं अगर देश को महाशक्ति बनना है तो महिलाओं की भागीदारी बहुत जरूरी है के सक्षम बनाना बहुत जरूरी है मुझे पूरा यकीन है कि देश की महिला सशक्तिकरण के इस प्रयास में प्रधानमंत्री मोदी जी हमेशा महाराष्ट्र के साथ भी खड़े रहे पिछले दो साल में केंद्र सरकार ने हमारे राज्य को बहुत कुछ दिया है महाराष्ट्र के लिए गेम चें चेंजर साबित होने वाले छहत्तर हजार करोड़ के वार्डवन पोर्ट को मंजूरी दी है पिछले हफ्ते थाने और पुणे मेट्रो के काम को भी मंजूरी दी है मुझे यकीन है इसी तरह मोदी जी का पूरा समर्थन एवं सहयोग महाराष्ट्र के विकास को मिलता रहेगा मोदी जी के नेतृत्व में हमारा लक्ष्य किसानों की आय दुगनी करना है मैं माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी से अनुरोध करता हूँ मूल्य स्थिरीकरण निधि योजना के तहत स्टॉक के लिए ब्याज की खरीद के संबंध में मूल्य नीति पर विचार करें इसके अलावा कपास सोयाबीन उत्पादन किसानों की मांगों पर भी निश्चित विचार करेंगे और दूध के बारे में भी सोचेंगे राज्य में सूखे स्थिति दूर करने के लिए राज्य सरकार नदी जोड़ परियोजना को बढ़ावा दे रही और नीति आयोग की बैठक में भी आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि राज्य सरकार नदी जोड़ प्रकल्प को आगे बढ़ाए, पैन नल गंगा नलगंगा जैसे देवेंद्र जी ने कहा है कि साथ साथ मराठवाड़ा वाटर ग्रिड की महत्वाकांक्षी योजना को आगे बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार मदद करे कल के बारे में भी केंद्र सरकार जरूर विचार करे और इसलिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मैं इतना ही कहूंगा कि तो पंक्तिया मैं प्रधानमंत्री जी के लिए कहता हूं प्रधानमंत्री पद पे है मोदी इसलिए देश की महिला है हो गई लखपति दीदी मोदी जी का है यही प्रयास सक्षम महिला और उसका विकास विरोधी पार्टी वाले बोल रहे थे मोदी जी की पार्टी हारी पर तीसरी बार प्रधानमंत्री बनके मोदी जी पड़े सब पे भारी और उनके पीछे थी जनता सारी और सबसे आगे थी ये देश की नारी धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र और एक दुखद घटना कल घटी यहाँ पर 25 लोग यहाँ पर जब काठमांडू गए थे उनकी दुर्भाग्यपूर्ण उनकी मौत हुई है उनके परिवारजन के दुख में हमारा शासन सहभागी है और उन्हें हमारे राज्य सरकार की ओर से हर एक मृतक परिवार को पाँच लाख रुपए की यहाँ पर मदद दी जाएगी ये भी मैं यहाँ पर कहता हूँ